दोस्तों एक चीज़ और बता देता हूँ। आप लोग जैसे खोलने में जो नए बिल्कुल हैं, अगर उनको खोलना समझना है तो आप ये देखिए, ये पेंच खोल सकते हैं। ये और ये इसी तरह यहाँ इस पट्टी में जितनी पेंच लगी हैं ये इधर से खोल लेंगे और ऊपर से खोल लेंगे। इस ध्यान रहे, इसका पेंच कोई भी नहीं खोलेंगे, आप इसी का पेंच खोलेंगे। इसका ये पेंच खोलेंगे और साइड में देखिए दो पेंच यहाँ होता है। एक स्क्रू ये है, एक स्क्रू ये है। इसी तरह इस साइड में भी एक स्क्रू यहाँ पर है। तो ये सारे स्क्रू खोल के और स्लोली इसको ऐसे ऊपर उठा के और इस अपनी तरफ पुल करेंगे तो ये बाहर निकल जाएगा। और इसी तरह बिठाने के टाइम यहाँ पर ग्रिप होता है, उस पत्ती में ग्रिप को फंसा करके इसको आप पुश करके बिठा सकते हैं। जैसा कि आप का जो कंप्यूटर होता है, कंप्यूटर के सीपीयू में जो कवर लगा होता है उसी तरह का कवर ये भी होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इसरार बेनिफिट्स फॉर ऑल पीपल्स यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है, ये एलजी का माइक्रोवेव है। इसके अंदर एक बहुत ज़बरदस्त सीटी की आवाज़ आ रही है। तो बने रहें मेरे साथ, देखते रहें इस वीडियो को, देखें ये सीटी की आवाज़ कहाँ से आ रही है और कैसे इसको सॉल्व करेंगे। ये मैंने खोल रखा है। अब देखते हैं पहले सीटी की आवाज़ कैसे आती है, वो आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको पता लगे कि किस तरह की आवाज़ आ रही है। दोस्तों ये देखिए, प्लग मैंने इन कर दिया है। अब इसको स्टार्ट कर रहा हूँ यहाँ से। देखिए ये स्टार्ट किया, बिस्मिल्लाह। ये देखिए ये चल रहा, और जैसा कि आप सुन सकते हैं बहुत ज़बरदस्ती आवाज़ आ रही है। सब कुछ चल रहा है, गर्म भी हो रहा है, पर ये साउंड आ रही है। ये देखिए बंद किया तो साउंड ख़त्म हो गई। तो अभी देखते हैं इसकी आवाज़ ये कहाँ से आ रही है। ऐसा लग रहा है कोई चीज़ जाम है और उसमें से साउंड आ रहा है। मुझे तो इस फ़ैन पे डाउट है इसके। अभी इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, इसका जो ये प्लग है, सबसे पहले हम ये जो पावर प्लग है इसको हम बाहर निकालेंगे और उसके बाद हम ये वाला प्लग को निकाल करके देखते हैं, फिर ऑन करके दोबारा से। ये देखिए मैंने प्लग बाहर निकाल दिया है ये। और अब इसका ये देख सकते हैं, ये जो फ़ैन चलती है, इसका जो एग्जॉस्ट फ़ैन है, बाहर एयर जो हीटिंग एयर होता है वो बाहर निकालने के लिए। तो ये अर्थिंग की वायर है और ये इसका मेन वायर है। तो इसके क्लिप को हम थोड़ा सा ऐसे हाथ लगा करके, ये देखिए ये बाहर आ गया। ये हमने बाहर निकाल दिया, ये देखिए बाहर आ गया। अब फिर इसको दोबारा से हम प्लग को इंसर्ट करते हैं और इसको हम चेक करते हैं। फिर ये देखिए, और ऑन किया और फिर इसको हम ऑन करते हैं माइक्रोवेव को। ये देखिए माइक्रोवेव ऑन हो गया और किसी तरह का कोई साउंड नहीं है, लेकिन अब ये एग्जॉस्ट फैन चल नहीं रहा है। इसका मतलब है हमारा प्रॉब्लम यहीं पे है। अब हम इसको फ़ैन को खोलेंगे और खोल करके, या पहले इसमें ऑयलिंग करके थोड़ा सा चेक करते हैं कि ये सही हो रहा है या नहीं हो रहा है, फिर आपको दिखाता हूँ मैं। दोस्तों ये देखिए इसके अंदर कितना कचरा, और आप देख सकते हैं ये बाल वगैरह फंसे हुए हैं। ये देखिए, ये इसके वजह से भी ये जाम हो जाता है, ड्राई हो जाता है, जिसकी वजह से ये लोड पड़ता आवाज़ आती है। अगर हम ऐसे ही इसको माइक्रोवेव को चलाते रहें तो माइक्रोवेव फिर ख़राब भी हो सकता है। अब देखिए इन सब को हम बाहर निकालेंगे और फिर ऑयलिंग करेंगे इसमें। दोस्तों ये देखिए इसमें 3 पेंच था, वो मैंने खोल दिया। एक ये देखिए यहाँ पर था एक, और एक ये नीचे था, और एक यहाँ ये साइड में था। तो ये 3 पेंच खोल करके ये पूरा का पूरा सिस्टम को थोड़ा मैंने बाहर कर लिया है। और ये देखिए कितना इसमें मिट्टी वगैरह जमा हुआ है। इसको थोड़ा हम सफाई कर देते हैं, और इसको सफाई करने के बाद फिर हम ऑयल डालता हुआ आपको दिखाते हैं।
दोस्तों सफाई करते वक्त ये ध्यान रखना है कि ये वायरों में कोई पेचकस वगैरह टच ना हो और एक भी वायर इसमें से टूटे नहीं। अगर टूट गया तो ये पूरी कोयल ख़राब हो जाएगी। दोस्तों ये देखिए, ये देख रहे हैं ना शाफ्ट इसका बैक साइड में, तो यहीं पर हम ऑयलिंग यहाँ करेंगे। यहाँ देखिए 1-2 बूंद यहाँ ऑयल टपका देंगे। मैंने टपका दिया है, देख रहे हैं ना, यहाँ शाफ्ट के ऊपर ऑयल जाना चाहिए। और इसी तरह ये फ्रंट साइड में भी, ये बैक साइड का हो गया, फ्रंट साइड में भी। दोस्तों ये देखिए जो शाफ्ट आप ये देख रहे हैं, यहाँ भी मैंने ऑयल डाल दिया, इसके यहाँ से भी हल्का सा डाल दिया। ज़्यादा नहीं डालना वरना कुछ नुकसान भी हो सकता है। एक बूंद बस। मशीन का जो ऑयल होता है आप वो डाल सकते हैं। जो सिलाई मशीन में ऑयल आप डालते हैं वही ऑयल काफ़ी है इसके लिए, दूसरा ऑयल नहीं डालना है। ये देखिए दोस्तों, ये पेंच हमने यहाँ से खोल कर थोड़ा सा इसको डिस्टेंस दिया था, यहाँ से निकल गया था, तो ये दोनों पेंच वापस हम लगा दे रहे हैं और लगा करके फिर ऑन करते हैं। इसको फिटिंग करने के बाद दिखाते हैं आपको। देखिए तीनों स्क्रू हमने लगा लिया, 1 और ये 2 और ये 3। ये अर्थिंग की वायर यहाँ से कनेक्ट है, ये ज़रूर लगाना है। अब ऑन करके दिखाते हैं। दोस्तों ये देखिए प्लग लगा दिया और अब ये माइक्रोवेव का ये सारी फिटिंग हमने कर दिया है। अब आप देखें, मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए माशाल्लाह, देखिए फ़ैन भी पूरी अच्छी तरह वर्क कर रहा है। देखिए फ़ैन वर्क कर रहा है और कोई साउंड नहीं है। जो विसिल की साउंड आ रहा था बिल्कुल ख़त्म हो गया और माशाल्लाह ये ठीक हो गया। आप इतना ही के लिए अगर LG कंपनी से किसी को बुलाते हैं वो तो 400-500 रुपया उनका फ़ीस होता है और यही काम करके जाएंगे। तो ये छोटा सा काम आप अपने आप भी कर सकते हैं। अंदर का कचरा देखिए हमने क्या किया इसमें किया, मैं आपको बता देता हूँ फिर दोबारा से कि इसके अंदर का सबसे पहले हमने जो यहाँ फ़ैन के साथ बाल वगैरह फंसे हुए थे उन सबको हमने बाहर निकाला। जो यहाँ सामने फंसे हुए थे देखिए बाहर निकाला वहाँ से, और उसके बाद इधर 3 स्क्रू खोल करके इसमें ऑयलिंग किया और इधर से ऑयलिंग किया, इधर से ऑयलिंग किया और फिर इसको फिट कर दिया प्रॉपरली। और जो मैंने आपको केयरफुली रहने के लिए बताया था, जो वायर अंदर जो ट्रांसफार्मर का वायर था कट न जाए, तो उसका ज़रूर आपने ध्यान रखना है ताकि वायर कट न जाए, वरना ये फिर काम नहीं करेगा और ख़राब हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए अब ये माइक्रोवेव अच्छी तरह काम करने लगा। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और जिन्होंने सब्सक्राइब चैनल को नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें। फिर से मिलते हैं अगली वीडियो में।